Iqbal, could you please share the slides once we are ready, right? You are going to do that. Yeah. I can move the slides. So, yep. Hello, everyone. So we will wait for a couple of more minutes so that everyone can join, and then we can start. So let's see how many people have joined. I updated on WhatsApp just in case. Okay. Good morning, all of you. Morning. Good morning. Good morning, Hemlata ji. So today, Dinesh had the issue of joining Zoom because he wasn't signed in. So I think signing in is a problem. I mean, you must sign in to your local Zoom account so that you can join in. I think last time we had the same issue, right? I saw in the chat box that some of you were not able to join. Kanika, is there a way to remove that? I don't know. I mean, I saw the passcode thing which I removed. But yeah, that is gone for sure. Let me check quickly in parallel. I'm also seeing. Iqbal, you're muted. Yeah. Okay, I think maybe we can start because it's already 5 minutes and more people will join. Like last time, eventually people joined mostly in the fifth minute, right? So Ankit, let me share my screen first and Ankit, you can go ahead. Yes, please, Iqbal. Right. Okay, so how many do we have? Around 20 participants. We so, have 7 people, yeah. Yeah, including like 5 and 6 of us. Good morning, everyone. Good morning in India. I hope all of you are doing good. We are very glad to welcome you to our day 3 of the workshop. Today, mostly, we'll talk about the spectroscopy part of this algal bloom project. So before that, I mean, this will be taken up by other instructors like Ankita, Iqbal, Kanika, Sayek. So before we start, I just wanted to go over some important points regarding connecting to these meetings or communicating with us to kind of get some answers about some questions or troubleshooting the connections or getting the videos of these meetings. So Iqbal, can you go to the next slide, please? So I'll quickly go over these rules. So this video is also recorded. So if you know someone who is not able to attend this meeting, please let them know that this video will be up on YouTube in like 2 or 3 days. And they can see this video, and if they have any issues, they can contact us anytime. So the first point that I want to cover up is
the connection with Zoom. So what we are doing is we are providing all the details, like the Zoom meeting link, the Zoom meeting passcode, and the password as well. So, but I think some people are experiencing issues with connecting to the Zoom meeting link that we are sending. I think the issue is because the user, that is you, are not signed in the Zoom app or Zoom on the browser. So this might be causing the issue. So I would suggest everyone to make a Zoom account. It's very straightforward and easy to do. So as soon as you are signed in, you will be able to connect to any of the meetings. So, but if you're seeing this video and you're not able to connect somehow, please let us know and we'll try to troubleshoot it and help you to connect to this meeting. The second important point is the uploading of the video for each session. So what we experienced last time that some of the people missed the meetings and they were waiting for the videos to upload. So I just wanted to quickly mention that sometimes uploading videos take time because first there is like a time difference between India and US. And by the time we finish this meeting, it's already like 3 a.m. Or 4 a.m. in US. So the conversion of the video takes time and then we have to edit something and be sure that what we are uploading is right and it follows all the norms of like YouTube or public sharing. So that's why it takes like around 2 or 3 days to upload. But in approximately 3 days, all the work session videos will be uploaded and you can go through these videos and contact us about like any issues or if there's any difficulty in understanding any of the questions or objectives or any protocol. The third point I quickly wanted to cover is that whenever you get an invitation or whenever you get notified of these sessions or meetings, and if you're not able to join, please let us know. So it will help us in a way that if majority of the population or majority of the cohort, majority of the colleagues are not able to join us, we will try to reschedule this meeting to a different date. So because last time a lot of people were not able to attend for some reason, maybe they were not able to connect or there were some last minute emergencies or miscommunication. So we will be able to avoid that. So yeah, if you're not able to come to the meeting, you can either message on WhatsApp groups or feel free to email us also. And we'll take this into consideration and we'll try to reschedule it as soon as possible. The fourth point is time difference. I'm just mentioning this again. So what happens is sometimes you are trying to contact us, but it's already very late in the US. So we are not able to respond to you like in real time, I would say. So please wait, please give us like 8 to 10 hours to respond if we are not responding, and we'll try our best to get back to you as soon as possible. So I think if I'm not wrong, the current time difference, just want to mention this, the current time difference is, please correct me guys, it's around 8.5 hours, right? 8.5 hours. So India is 8.5 hours ahead of US. So for example, I don't know what the time is in India, but here it is 12:40 a.m. in the night. The very last point is contact. So you can please feel free to message us anytime on WhatsApp, or if you don't want to, if you want to talk to us privately or something, you can always email us. So what this email or message will do is if one of us is not able to reply, one of us will be able to read these messages and get back to you as soon as possible. So, and the last point, which is not mentioned here, please feel free to ask questions during this meeting, either during the meeting or after the meeting. And I just welcome you to this third session, and I'll let Ankita, Ipal, Kanika, and Sayak continue with the session. Thank you. Okay, thanks Ankit for the comprehensive introduction and summary of how the housekeeping rules basically. So it is very important for us to be respectful of one another's time.
So we really want to help you as much as we want to do. We also are constrained by this time boundaries, as Ankit mentioned, that we have this difference in time. And also some of you may or may not know how to, or have used Zoom before. So there are these logistical issues, and with every time, you know, you have 100 people in a single group, these logistical issues will come up. So we are trying to solve as much as possible, and please help one another. You can also, those of you who already know, help your colleagues so that it makes it, so that it is easier for us to manage the program. Okay, with that, I will move ahead. And just briefly explain to you what are the contents. Today, we'll talk a little bit about spectrophotometry. It's a concept that we will use extensively in our program throughout the Algal Bloom monitoring program that we will run in Bulandshahr, in your local vicinity with you all on board. We'll talk about the protocols and demo. We'll try to give you a demo here and there. Dinesh is with us today. So everyone say hi to Dinesh. He's a fantastic scientist and a new addition to our teaching community at Open Field Collective. We will also talk about what will the next session be about, and what are the expectations from you. Okay, so before we go ahead, let's linger a little bit on the idea of photosynthesis. We all have heard about it. You all probably teach in your schools this process and this thing of photosynthesis. And this is extremely important for life on Earth, this process that has been around since like a billion years now. Since early life form began. And it's extremely important for us to understand, because the whole project is called Algal Bloom Monitoring. And algae, by definition, most of them have a green pigment called chloroplast. And this chloroplast has something called chlorophyll, which is the pigment. So that is what makes most of algae and plants and everything green in color. The photosynthesis is an interesting process where plants are able to generate energy in the form of glucose by using sunlight. So they can convert the energy from sunlight and do a simple reaction and use carbon dioxide that is in the environment to get oxygen. So this process is what makes, I mean, oxygen, and it has helped oxygenate the whole planet. So what we want to do in this program is to find out how much green is there in our water samples, right? So we will now start understanding how to measure the amount of green color in our water samples, and not just any green color, the green color that corresponds to chlorophyll. So one of the motivation is, why do we want to measure algal bloom? So I think this is something that we have covered in the past, that algal blooms can cause significant environmental damage, resulting in toxicity of water bodies, and that can affect humans, freshwater bodies, and also marine organisms. A large part of the oxygen that we breathe in comes from the photosynthesis that happens in the algae in oceans. So it is super important. Now the question is, how do we measure algal bloom? And we also mentioned previously that algae per se is not bad, but too much of algae is bad, like anything else. So how do we measure algal bloom? So we can measure the amount of chlorophyll, because if you go around with a microscope, you can obviously find out what are the algae that are present, right? So you have, you can find out, you know, algae this, algae X, and algae Y, but it's very hard to get an idea of how much of the total algae are there. And also, you know, given the whole variety of algae that you can find in a single droplet of water, it's super important to find a global parameter so that you can say, well, this is the amount, total amount of
chlorophyll present in the sample. So we must find ways to investigate that, right? That's how we quantify algal bloom. And what are the tools out there? So one of the tools that scientists use to measure the amount of algal bloom in big water bodies like oceans is use satellite imaging, because it's super hard to go to every corner of the ocean and collect water samples, right? So what you can do is you can go high above in the sky and take a picture of the oceans or the big lakes. And using that picture, you can sort of estimate how much algae is present in that water body. This is a picture of Lake Erie. This is an example of one of the big algal bloom events that was caused by cyanobacteria. Cyanobacteria is also a kind of toxic algae that can produce toxic compound called microcystines, and it's quite dangerous. Now, some of the algae can also produce interesting colors like this color. This is a lake in El Salvador, which sort of gives a turquoise color. And that is also because of a specific kind of cyanobacteria. And you can also sometimes get ponds and lakes become super red, or this milky, creamy, soup-like reddish pond, right? As if like it's like some sort of marble that you can see in the image. So this picture is like from India, not far from where I used to live. So you can imagine that algae can be of different colors, and they are of different types as well, different classifications, genus and species. So if we were to find out or measure how much algal bloom is in there, we need another device so that we can measure the amount of chlorophyll or a compound of a specific color. It could be red, it could be blue, it could be green. That we need to understand in order to go forward is how light works, and that light is white light that we see around us is made up of different colors. Now, these are super fundamental and most of you know about it, but we are assuming that you are going to use the slides or the knowledge from this session and teach us. These are important concepts that are worth, you know, recapping with the students and making sure that they understand the fundamentals. So what we can do is I can try to run this video and see if you can appreciate what I'm trying to show. So here. So what this experiment is about is that we can split white light into different lights of different wavelength. So here you can see that white light is coming from this side, and there is a prism there. And this experiment is something that we all have done in school. So if you let a prism come in between the path of light, it will just split the light into of different colors. So you can see there's a nice rainbow that is created from blue to red, right? And you can also combine the light that is split by the prism into white light again, just an indication that light is, so white light is made up of different colors. So I'm not sure if you can hear the sound in the video, but what you can see is that as he moves this lens away from the sheet of paper there, you will see that the light again, it recombines into white light. So you can, we'll send you links for all these. You can also individually view these videos and, you know, appreciate how beautiful this experiment is. This is a very simple experiment, and it is not new. It was done like hundreds of years back by Newton, and just to realize that light can be split into different colors. This is also another experiment. It uses a Whirligig. It's a small toy that most people have used, most people here have used. So what happens is, in this toy,
environment, you have different colors already in a circular sheet of paper. So you can draw the colors using sketch pen like that. And then when you move the colors really fast, the colors combine into a white to give you a white approximation of light. So these are simple experiments that you can do even at school to explain the topic that white light can be split into different colors. Oops, sorry. And a quick understanding of what light is. Light is basically electromagnetic radiation. It comes in, the light that we see is basically a small band in the whole electromagnetic spectrum. So you have microwaves, infrared, ultraviolet, but then there is a small band of electromagnetic wave spectrum, which is called visible light. So that basically is made up of blue to red light wavelength. And that's what we see. Different organisms are receptive to different kinds of electromagnetic radiation, but most mammals and we all have the visible spectrum from blue to red. And a quick question that I can ask after all this is, what causes rainbows? Like, why do we have rainbows on the sky after a brief shower or rainfall? So this is something you can think about if you already know well and good, but also you can ask your students. I can pause here for a minute if anyone wants to volunteer. Why do you think rainbows happen in the sky? Many prisms. Are people responding? Not yet. Okay, then we'll ask this question at the end. Iqbal, we're losing you a bit. Yeah, there is a bit of lag. Can everyone hear me? Yeah, now we can hear. Okay. So another important concept is, in the spectrum of visible light, it moves from blue to red. There are some primary colors. So red, green, and blue are the primary colors, and there are these complementary colors, the colors that complement red, green, and blue. Again, everything. Yeah. Okay, I am hearing you after like 2 seconds. I guess I don't know what's wrong with my internet. One thing that I wanted to mention is that the way we see anything is by using specialized cells at the back of our eye socket. These are called retinal epithelial cells, and Dinesh is someone who works on them, and he will be a better person to ask all these questions. Interestingly, Dinesh also explained to me why we suddenly can't see when we have a bright flash of light thrown at us in stops, and why we can't see after that for a couple of seconds. But briefly, in all of our eyes, we have these cells. They are mainly rods and cone cells. Some of them look like a cone, some of them look like rods. Interestingly, the rod cells are not sensitive to any specific color of light. They are monochromatic. And the cone cells are of three types. Some of them are sensitive to red, others are sensitive to green, and the rest are sensitive to blue, indicating that we have evolved to sense the basic
primary colors of light in the visible spectrum. So by combining all these primary colors, we can make sense of the world. We can see all the variety of colors. And one thing that is super important before we go into the whole idea of spectroscopy is how do we measure something like the chemical composition? So we will dive deeper into a little bit of technical details, very simple math here. There's something called Beer-Lambert's law, which basically dictates that if you shine light on an object, then the light gets absorbed and reflected by the sample, right? So one tool that we all have used during the pandemic is the oxygen sensor, right? So it's called oximeter. So how does it work? So it shines light on one side of your finger. And then what happens is there is a sensor on the other side of your finger. Sometimes it could be on the same side as well. But as a simple model, you can see that there is a light source on one side and a sensor on the other side, which detects the light, right? So you can imagine that blood is flowing through your finger, through arteries, and it goes back via veins. And blood has a special molecule called hemoglobin, which basically carries all the oxygen to all the body parts and cells. So that molecule can absorb infrared light as the light falls on it. So if you have more of that molecule in blood, then you absorb more of the light that falls on the sample, which is your finger in this case, and less light that gets transmitted through to be sensed in the sensor. So if you have high concentration of that molecule, indicating high concentration of oxygen, then you have less light. So this whole experiment can be done in a very fast manner, and then the readout can be given to you as the amount of oxygen, right? So this is how it works. So what we are going to do with spectroscopy is not very different from what you see here. So what we will do is we will shine light on the sample. In this case, the sample is going to be a water sample that has presumably algae in it. And we will see how much light is being absorbed by algae. That's it. And one quick explanation of what this absorption of light depends on is that the absorbance A depends on the length of the sample, the concentration of the sample. I mean, in this case, it could be algae, and E is just a constant which depends on the material. So every material has its own special, unique absorbance to light. And you can do this simple experiment as well. So as you can imagine that if I have same experiment, in this case, let's say you have water sample and it has plenty of algae in it, you shine light, and if the algae concentration is low, then the intensity that comes out from the other side, I1 and I2, are going to be different compared to the intensity of light that is incident or that shine that you start off with. And you can easily calculate the absorbance by this way. So we will not burden you too much with these calculations, but it is important to understand on a fundamental level why we are doing what we are doing and how does it work. Can I chime in with something? One of the easy ways I have tried to do it is like, jaise ghar pe sharbat hota hai, is to shine light across jo sharbat ka sort of कॉन्सेंट्रेटेड बॉटल रहता है और उसमें दूसरा साइड क्योंकि उसमें कॉन्सेंट्रेशन हाई है लेकिन आप एक बार जब अपना शरबत पानी में बनाएंगे और उसके बाद लाइट शाइन करके देखिए और देखिए दूसरे साइड कितना आ रहा है तो वो एक बहुत इजी एक्सपेरिमेंट है घर में देखने के लिए कि कैसे कॉन्सेंट्रेशन में वो मैटर करता है और सेम एग्जैक्ट चीज आप एल्गी में भी वो करेंगे कि जितना कॉन्सेंट्रेटेड होगा उतना कम लाइट अक्रॉस पास होगा राइट इकबाल Absolutely. और वो concentration शरबत लाल रंग का है या green color का है उस पर भी depend करेगा ये pink exactly. So light has different, I mean every element, everything out there can absorb light in a different way.
So what we will focus on is we will shine light on the sample. And as I said, there will be a detector and we'll compare the transmitted light with the incident light. And let me see. This is an experiment that I did once. And this is the schematic. So ye cartoon diagram hai, of the experiment that I did. Where, as Ankita mentioned, if you think of this is not as sharbat, but as water sample with algae, you will see that the concentration is going from low to high. So the absorbance is also be going from low. The absorbance is in the ratio of the light that is emitted divided by the light that is incident. So you can do this calculation. So don't worry, it might seem a little heavy from the last two presentations, but we will make these things very easy to do and calculate and make for you. I wanted to show quickly is that this is a video that I found from our previous workshops that how to do filtration. And before doing a spectroscopy experiment, I was doing this filtration and Ankita took this video. So you can see that here we have a sample that we collected from a pond and it has so many different kinds of algae there. Leafy algae, algae that are tiny, microscopic, that are floating. So overall, there is a greenish color that you can see, not super green, but there is a greenish color to this water. And this is basically what you will find in your local water bodies, pond or lake and river as well. What I'm doing is I just connected a small mesh there. Collecting flask here. And that mesh can be anything like the mesh that you use for straining tea at home. चाय बनाने के लिए जो मैश यूज करते हैं आप लोग वो भी हो सकता है या और थिन कोई फैब्रिक भी हो सकता है यू नो कॉटन का जो गमछा होता है दैट इज आल्सो अ वेरी गुड मैश दैट इज क्वाइट थिन सो द आइडिया इज कोई भी मलमल का कपड़ा हाँ सो द आइडिया इज कि मुझे ये जो बड़े बड़े जो लीफी स्ट्रक्चर्स हैं मैं उनको सॉर्ट कर रहा हूँ सो दैट कि एट द एंड सारे माइक्रोस्कोपिक एलजी पास हो जाए यहाँ पे और उसका मैं स्पेक्ट्रोस्कोपिक एक्सपेरिमेंट करूंगा कि आई विल फाइंड आउट व्हाट इज इन देयर व्हाट इज नॉट इन देयर सो ओके सो दिस इज द एक्सपेरिमेंट दैट आई डिड एज यू कैन सी दैट आई यूज्ड वाटर एज कंट्रोल दिस इज ड्रिंकिंग वाटर मोर ऑर लेस क्लीन एंड आई एडेड अ डाई ऑफ डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन सो एक में थोड़ा सा ज्यादा डाई थोड़ा सा कम मैंने कुछ खास एस्टिमेशन नहीं किया जस्ट ड्रॉपलेट मैंने एड किया और कुछ ज्यादा डाई कम डाई और उससे भी कम डाई एंड दिस इज द एल्गल सैंपल दैट आई हैव एक में मैंने एल्गी ज्यादा यू नो दिस यू कैन इमेजिन कि ये सैंपल वन है या पॉइंट वन है पॉइंट टू एंड पॉइंट थ्री एंड सब में अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन है सो विथ माई सिंपल स्पेक्ट्रोमीटर आई कैन बेसिकली नाउ मेजर एंड प्लॉट की एब्जॉर्बेंस ऑफ रेड कलर कितना है थ्रू दिस सैंपल सो यू कैन सी दैट इट गोज डाउन फ्रॉम सैंपल वन टू सैंपल थ्री सो द रीजन द एब्जॉर्बेंस और एब्जॉर्प्शन इज गोइंग डाउन इज बिकॉज एलगी कम है ओवर फ्रॉम सैंपल वन टू सैंपल थ्री एंड अगर एलगी कम है तो वो कम लाइट एब्जॉर्ब करेगी तो ओवरऑल एब्जॉर्बेंस या एब्जॉर्प्शन भी डिक्रीज हो रहा है सो दिस इज अ वेरी सिंपल इजी टू डू वे ऑफ कैलकुलेटिंग एंड एस्टिमेटिंग की वॉट इज द अमाउंट ऑफ एलगी दैट आई हैव इन माई सैंपल्स सो दैट इज ऑल द बेसिक यू नीड टू कैरी ऑन दिस एक्सपेरिमेंट And if you have any questions, let us know. From now, what I'll do is I'll just quickly or briefly mention what are the things that you will need to make a spectroscope that I used to do these experiments. We will do this next week. We realized that this week we have a lot of things to cover. So we thought that we will just bring you up to that level where you can start making your spectroscopes from next week onwards. Some of the things that you will need are these things. And I'm assuming most of you have it. I talked to Abhishek and he said in the next 2 days, he'll distribute the rest of the printed slits to you. Like half of you
have it and half of you don't have it. So that you will get, don't worry about that. And all you need is are these cuvettes, jo aapke paas hai, कार्डबोर्ड शीट्स, एकदम थिन कार्डबोर्ड शीट्स जो किसी भी डब्बे को आप काट के भी यूज कर सकते हैं, जो अमेजोन या कहीं से भी जो पैकेजिंग आता है, एंड डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग जो अगेन आप लोग सबके पास होगा, होना चाहिए, एंड दिस प्रिंटेड स्लेट. द अदर थिंग्स दैट यू विल नीड दैट अभिषेक एंड हिज टीम हैज नॉट प्रोवाइडेड आर सीजर्स, रूलर, पेन या पेंसिल एंड टेप. वी आर अस्यूमिंग दैट यू ऑल हैव दीज थिंग्स एट द स्कूल और एट योर होम. Okay, so this is a very frugal way of making the device, and we will teach you how to use the device. With that, let me introduce to you Dinesh, and Dinesh will carry on with the rest of the presentation. Dinesh is a fantastic scientist. I met him, I think, again, online, most likely LinkedIn or Twitter. And I realized that Dinesh is super interested in making frugal spectroscopes. He has made one himself. And wrote a paper about it, actually. And nowadays, as far as I understand, Dinesh is very interested in understanding how do we see color the way we see, and how does the eye have the right receptors to see color. So Dinesh will talk more about his work and also give us a view of the spectroscope that he has built. And हम लोग सब दिनेश को फॉलो करेंगे अगले सेशन में, एंड हम लोग भी अपना अपना स्पेक्ट्रोस्कोप बनाएंगे. सो विद दैट दिनेश प्लीज टेक इट फॉरवर्ड. आई थिंक यू कैन शेयर योर स्क्रीन. लेट मी अनशेयर माय स्क्रीन. थैंक यू फॉर द नाइस इंट्रोडक्शन. आई होप दैट आई एम ऑडिबल. या वी कैन हियर यू. Okay, so again, I want to thank Open Field Collective for inviting me here. And I think Iqbal gave a very nice overview of how light interacts and what we can do with light. Spectroscopy. Intuitively, we are all spectroscopists. Like when we go to a market, अगर आम हरा है तो हमें पता है आम खट्टा होगा. अगर आम पीला है तो हमें पता है कि मीठा आम निकलेगा. तो कोई भी मटीरियल है उसके जो कलर हैं वो उसकी प्रॉपर्टीज के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं. सो दैट इज द फंडामेंटल. और वी नो दिस थिंग इंट्यूटिवली, हमें अपने एक्सपीरियंस से पता है. और जैसा अगर आप इस चीज को इस्तेमाल कर सकते हो कि कोई भी मटेरियल है वो कौन सा कलर एब्जॉर्ब कर रहा है और कौन सा कलर वो रिफ्लेक्ट कर रहा है या कौन सा कलर वो एमिट कर रहा है, ये उस मटेरियल के बारे में बहुत सारी चीजें बताता है. एक एग्जांपल जैसे अभी इकबाल ने दिया कि हमने पल्स ऑक्सीमीटर हमने उंगली में लगाया, वो तो उसमें एक रेड कलर की एलईडी होती है. तो जब हमारे ब्लड में ऑक्सीजन ज्यादा होती है जैसे हेमोग्लोबिन, तो उसका एब्जॉर्प्शन चेंज होता है, वो रेड लाइट को ज्यादा एब्जॉर्ब करता है. तो उससे हम बता सकते हैं कि कितनी ऑक्सीजन सेचुरेशन है ब्लड के अंदर. तो जो लाइट की जो मेजरमेंट है, ये अगर हम एक्यूरेट मेजरमेंट कर सकें तो हम बहुत सारी चीजें उसमें, आपके हेल्थ पैरामीटर्स हो सकते हैं उसमें, जैसे इकबाल ने बताया कि अलगल ब्लूम को मॉनिटर कर सकते हैं, और इवन आपकी कोई बीमारी है उनको भी हम बड़ी जल्दी डिटेक्ट कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि आप लाइट को मेजर कर पाओ और आप उसको बहुत सेंसिटिवली मेजर कर पाओ. मतलब सिर्फ इंट्यूटिव ही नहीं, मतलब आप एक इंस्ट्रूमेंट बना के, एक अच्छा इंस्ट्रूमेंट बना के आप उसकी साइंटिफिक मेजरमेंट करो. इसके बारे में मैं थोड़ी सी बात करूंगा कि कैसे हम अपना इंस्ट्रूमेंट एक ऐसा बना सकते हैं जिसमें हम लाइट से मेजरमेंट कर सकें. और दूसरी बात, अगर आपको कोई भी सवाल आता है या कोई भी आपको डाउट है तो आप अभी तुरंत मुझसे मुझे रोक के पूछ सकते हो. वैसे अभी मेरे यहाँ पे रात के 12:15 के आसपास बजे हुए हैं, तो अगर मैं थोड़ा नींद में दिखाई दूं
तो मुझे माफ कर दीजिए। तो मैंने छोटी सी प्रेजेंटेशन बनाई है, ज्यादा मैं इस पे काम नहीं कर पाया, बट आई विल शेयर माय स्क्रीन। ओके, होस्ट डिसेबल्ड पार्टिसिपेंट स्क्रीन शेयरिंग, सो बट एनीवे। नहीं नहीं हो जाएगा, एक सेकंड। ओके, कनेक्ट, आई विल डू इट। यू कैन शेयर नाउ, आई जस्ट एनेबल्ड पार्टिसिपेंट शेयरिंग। So, जो हम ये स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री की जो मैं बात कर रहा हूँ, तो अभी हमारे सबके पास में एक सेलफोन जरूर होता है, और सेलफोन भी होता है जिसमें बड़ा अच्छा हमारे पास कैमरा होता है, क्योंकि हमें फोटो लेने। तो कैमरा क्या है? कैमरा असल में एक लाइट का डिटेक्टर है, और बहुत सेंसिटिव लाइट का डिटेक्टर है। अगर हम अपने मॉडर्न सेलफोन देखें तो रात के अंधेरे में भी बड़ी अच्छी तस्वीरें वो लेता है। अभी गूगल पिक्सल नाम का एक फोन आया था जो थोड़े दिन पहले, तो उस कैमरे की लाइट की जो सेंसिटिविटी है, हम उसका इस्तेमाल करना चाहेंगे अपना एक साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट बनाने में, जिससे हम किसी भी मटेरियल की मेजरमेंट ले पाए और हम उसकी प्रॉपर्टीज के बारे में, उसकी कंसंट्रेशन के बारे में हम बता पाए। तो ये प्रेजेंटेशन की आउटलाइन में मैं पांच चीजें, जैसे तीन चीजें मेनली मैं डिस्कस करूंगा, कि एक तो हम इंस्ट्रूमेंट बनाएं कैसे, लेकिन इंस्ट्रूमेंट बनाना सिर्फ एक स्टेप है। तो एक जो अच्छा साइंटिस्ट होता है, वो जैसे कहते हैं ना कि भाई सिर्फ कैमरे से कुछ नहीं होता, कैमरे के पीछे वाले फोटोग्राफर पे डिपेंड करता है कितना अच्छी तस्वीर आती है। तो ऐसे ही सिर्फ आपके पास एक बड़ा अच्छा इंस्ट्रूमेंट हो तो भी कोई जरूरी नहीं कि आप बड़ी अच्छी साइंस कर पाओगे। वो इंस्ट्रूमेंट को यूज करने वाले इंसान पे भी बहुत कुछ डिपेंड करता है। और जब आप उस इंस्ट्रूमेंट से जब आप एक्सपेरिमेंट कंडक्ट कर रहे हो, तो आपको ये इंश्योर करना है कि आपके जो मेजरमेंट्स हैं वो करेक्ट हैं, आपका एरर मिनिमम है, कोई स्ट्रे लाइट उसके अंदर नहीं आ रही है आपके डिटेक्टर में। तो ये सारी चीजें आपको इंश्योर करनी है। और उसके बाद तीसरा स्टेप आता है कि आपने जो अपना अच्छे एक्सपेरिमेंट करके जो आपने अपना डेटा कलेक्ट किया है, आपको वो डेटा एनालाइज करना है, और आपको उस डेटा के अंदर छिपी हुई जो साइंस है उसको निकाल के लाना है। तो ये मोस्टली तीन पार्ट्स हैं इसके। तो मैं आपको, अगर आप मेरी ये वीडियो देखो, तो मैंने ये दो तीन इंस्ट्रूमेंट बनाए हैं। तो इनमें ऐसा कुछ खास टेक्निकल या ऐसी कोई बड़ी चीज इसमें है नहीं। कुल मिला के हम एक होलो पाइप जैसा सिस्टम है, ये अंदर से खाली है, इसके अंदर कुछ नहीं है। आप आई होप कि आप ये सब देख पा रहे हो मेरी वीडियो में। तो इसको काले रंग का बस ये प्लास्टिक का कार्डबोर्ड की तरह ही एक मटेरियल है। तो इसको बस होलो पाइप है, इसकी एक तरफ एक स्लिट है। स्लिट माने एक जैसा, दिनेश सॉरी आपको इंटरप्ट करने के लिए, मे बी हम शेयर स्क्रीन बंद कर सकते ताकि आप आपके ऊपर फोकस रहे। ओके शायद आप अब मुझे अच्छी तरह देख पा रहे हो। तो ये जो स्पेक्ट्रोमीटर एक डिवाइस है जो आपकी लाइट को एनालाइज कर सकता है, और सिर्फ लाइट को ही नहीं एनालाइज कर सकता, वो लाइट में जो डिफरेंट कलर्स मौजूद हैं उनको एनालाइज कर सकता है। बेसिकली उसका पूरा स्पेक्ट्रम है, उसको एनालाइज कर सकता है। तो ये होलो पाइप है, इस होलो पाइप की एक तरफ एक स्लिट है। स्लिट जैसा इकबाल ने अपनी प्रेजेंटेशन में थोड़ा दिखाया कि एक छोटा नैरो पाथ है जहां से लाइट जा सकती है, उसके अलावा कहीं और से नहीं जा सकती, बाकी ये सब सील है। इसीलिए ये ब्लैक कलर से पेंटेड है ताकि लाइट सिर्फ इस जहां सामने जो स्लिट है सिर्फ उसी से लाइट जाए और कहीं से लाइट नहीं जा सकती। तो ये जब लाइट जाएगी इस पाइप के अंदर से, ये लाइट ट्रेवल करते हुए जाएगी, और यहाँ पे एक डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग है। तो इस डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग पे जब लाइट हिट करेगी तो लाइट अपने कॉम्पोनेंट कलर्स में बिखर जाएगी, तो उसका स्पेक्ट्रम हमें दिखने लगेगा। तो जैसे यहाँ पे आप अगर आंख रखो
या यहाँ पे आप अपना कैमरा रखो तो आपको स्पेक्ट्रम दिखेगा। आपको मैं एक एग्जांपल दूंगा, मेरे पास अभी ये डेस्क लाइट है तो ये लाइट जलेगी, और मेरा ये जो वेबकैम है इस कैमरा के आगे मैं ये स्पेक्ट्रो बस ये ऐसे लगा दूंगा, ठीक है, और अब मैं ये लाइट इसके ऊपर डालूंगा और आपको स्पेक्ट्रम दिख रहा होगा, ठीक है, नीला हरा लाल रंग का स्पेक्ट्रम। तो ये मुझे दिखा रहा है कि ये जो लाइट है इसमें ये सारे रंग हैं। अब मेरे पास ये एक वायल है क्यूएट, इसमें कोई मटेरियल है। अभी मैं क्या कर सकता हूं कि मैं इस मटेरियल को मेरी स्लिट के आगे रख सकता हूं ऐसे। अब मैं फिर से इसके ऊपर लाइट डालूंगा तो आप देखना क्या होगा। अभी मैंने फिर से इसमें लाइट डाली है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखो तो इसमें वो सब रंग मौजूद नहीं है, पर्टिकुलरली जो कुछ ग्रीन और थोड़े ब्लूइश जो कलर थे वो कलर अभी गायब हो गए हैं। और वो कलर गायब इसीलिए हो गए हैं क्योंकि ये जो वायल है, ये मटेरियल है, इसने उन कलर को एब्जॉर्ब कर लिया। तो अगर हम ये बता पाए कि ये जो कलर एब्जॉर्ब किया इसकी वेवलेंथ क्या थी, तो हम बता सकते हैं कि ये मटेरियल कौन सा है, कौन सा मॉलिक्यूल इसके अंदर डिसॉल्व है, और कितना कलर एब्जॉर्ब किया उससे हम ये बता सकते हैं कि उस मॉलिक्यूल की कंसंट्रेशन कितनी है इसमें। तो हम बहुत दोनों चीजें कर सकते हैं, क्वालिटेटिव एनालिसिस कि भाई इसमें है क्या, मटेरियल कौन सा है, और क्वांटिटेटिव एनालिसिस उस मटेरियल की कंसंट्रेशन कितनी है। तो ये हम लाइट के एनालिसिस से कर सकते हैं। और ये जो इंस्ट्रूमेंट बनाना जो मैंने एग्जांपल दिया वो बहुत ही सिंपल है। कोई क्वेश्चन किसी को अभी तक जो मैंने बताया, प्लीज फील फ्री टू आस्क। अच्छा दिनेश, तो ये बहुत ही अच्छा प्रेजेंटेशन था। ये जो लाइट का स्पेक्ट्रम दिख रहा है इसको हम इसका हम पिक्चर लेंगे, राइट, मतलब फोन में जैसे कैमरा में पिक्चर लेते हैं वैसे। बिल्कुल। उसके बाद हम क्या, मतलब कैसे समझेंगे कि उसका क्या एनालिसिस, बिकॉज आंखों से मतलब हो सकता है कि किसी को थोड़ा ज्यादा दिखता हो, किसी को कम दिखता हो, एंड यू नो अलग अलग कैमरास भी अलग अलग हैं, तो हम इसका एनालिसिस कैसे करेंगे। बिल्कुल, अभी मेरे पास प्रेजेंटेशन है जिसमें मैं अभी एनालिसिस में जाऊंगा तो। लेकिन अभी मैं उससे पहले बस एक बेसिक जो हम प्रिंसिपल को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा था तो अभी मैं ये प्रेजेंटेशन। तो मेरा सेकंड क्वेश्चन एक और है, ये बॉक्स बनाने में आपको कितना टाइम लगा? ये बॉक्स ये बॉक्स बनाने में कोई स्पेशल टूल यूज किया है आपने, या जो जो हमने मेंशन किया वही सब? नहीं, कोई स्पेशल टूल नहीं, बस आपको कैंची चाहिए या चाकू चाहिए या कुछ आपको चिपकाने के लिए कोई ग्लू चाहिए, ये छोटी मोटी यही चीजें। लेकिन जो इसमें आपको इम्पोर्टेंट चीज है कि जैसे मैं कह रहा हूँ कि लाइट सिर्फ यहाँ से घुसनी चाहिए, उसके अलावा ये पूरा पूरी तरीके से ब्लॉक होना चाहिए, कोई लाइट बाकी कहीं से नहीं घुसनी चाहिए, ये इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है। दिनेश, मेरा भी एक क्वेश्चन है, जो कार्डबोर्ड हम यूज करेंगे बनाने के लिए वो कितना इम्पोर्टेंट है कि डार्क कलर का हो, क्योंकि आपने जैसे ब्लैक यूज किया हुआ है और शायद लाइट ट्रांसमिट ना हो उससे। हाँ, ब्लैक कलर का होना बहुत जरूरी है, मतलब बाहर से ब्लैक का होना हो लेकिन आपको अंदर से उसको ब्लैक से पेंट करना पड़ेगा, मतलब अगर आप नहीं करोगे तो भी वो बन जाएगा लेकिन इतने अच्छे रिजल्ट नहीं आएंगे, क्योंकि जो ब्लैक कलर है वो एब्जॉर्ब कर लेता है, कोई इधर उधर से कोई स्ट्रे लाइट आ रही है तो ब्लैक कलर से वो रिफ्लेक्ट होके आपकी डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग पे नहीं जाएगी, तो उससे आपके जो मेजरमेंट है उसकी एक्यूरेसी काफी अच्छी हो जाएगी। आपके पास CFL लाइट का वो वाला स्पेक्ट्रा है? हाँ, मेरे पास CFL, हाँ, स्पेक्ट्रम तो होगा मेरे प्रेजेंटेशन में। प्रेजेंटेशन में तो नहीं है, प्रेजेंटेशन में सनलाइट का है, लेकिन मेरे पास कोई फोटो पड़ा होगा, मैं दिखा सकता हूँ। तो लेकिन अभी आप फिर, हाँ, फिर से शेयर कर सकते हैं अगर आपको प्रेजेंट। मैं फिर से शेयर करता हूँ, लेकिन अभी जो मैंने आपको एक्सपेरिमेंट दिखाया तो कोई अगर कोई बहुत क्रिटिकल तरीके से कोई सोचेगा तो वो कहेगा कि आपने एब्जॉर्प्शन दिखा दी बट
पहली बात तो आपने मेजर नहीं किया कितना है, दूसरा आपको ये नहीं पता कि एब्सोल्यूट वेवलेंथ क्या है। तो उसका एक बड़ा सिंपल सा तरीका है जो कि बड़ा इंटरेस्टिंग है, जो मैंने थोड़े दिन पहले ट्राई किया था। मैंने सनलाइट जो होती है हमारी, उसको इस्तेमाल किया। जैसे अभी मैंने इस डेस्क लैंप को यूज किया जो मेरा सोर्स था लाइट का, इसकी जगह हम सनलाइट को यूज कर सकते हैं। और सनलाइट को यूज करने के कुछ फायदे हैं। फायदे ये हैं कि सनलाइट में कुछ गैप होते हैं, सन के एटमॉस्फेयर में कुछ मटेरियल मौजूद हैं, और वो जो गैप हैं वो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ पे आएंगे, तो उससे आपका स्पेक्ट्रम अपने आप कैलिब्रेट हो जाएगा कि कौन सा पिक्सल कौन सी वेवलेंथ है। तो अभी मैं अपने इसको फिर से शेयर कर देता हूं। तो ये तीनों चीजें मैंने बताई कि इंस्ट्रूमेंट कैसे बनाना है, ये आप शायद अगली बार बनाओगे, लेकिन बस आपको कार्डबोर्ड काटना है और इसको इंश्योर करना है कि कोई स्ट्रे लाइट ना जाए। और ये बस एक फोटो है जो इंस्ट्रूमेंट मैंने बनाया था, लगभग एक पेन के साइज का है। और तो अभी जो अगली चीज है कि आपको एक्सपेरिमेंट कैसे करना है। जैसे पहला जो डाउट था कि आप इसकी मेजरमेंट कैसे लोगे, आपने देख लिया स्पेक्ट्रम लेकिन आप मेजर कैसे करोगे। तो एक तो सीधी सी मेजर, आप उसका फोटो ले लो। तो जब आपने फोटो ले लिया तो जहां पे ज्यादा लाइट है वहां पे इंटेंसिटी ज्यादा होगी फोटो में, जहां कम लाइट है वहां इंटेंसिटी कम होगी। लेकिन एक इसमें बड़ी कैच है कि अगर हम फोटो को, जैसे हमारा नॉर्मल फोटो सेव होता है वो जेपीजी फाइल होती है, जेपेग बोल देते हैं उनको, उसमें जो ये डेटा है इस एब्सोल्यूट डेटा को कंप्रेस कर देते हैं, तो आपको एग्जैक्ट मेजरमेंट नहीं मिलेगी। फिर भी मतलब आपके आपको कुछ अंदाजा लग जाएगा, लेकिन अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो आपको रॉ फॉर्मेट में इमेज लेनी है। क्योंकि जेपीजी क्या करता है कि जैसे मान लो लाइट जितनी गिर रही थी उससे आधी होगी, तो रो इमेज में वो आधी मेजरमेंट वहां पे दिखेगी, लेकिन जेपेग में वो आधी की बजाय मतलब उससे थोड़ी ज्यादा हो सकती है या उससे थोड़ी कम हो सकती है जब वो उस फाइल को सेव करेगा। तो आपको एब्सोल्यूट वैल्यूज जेपेग में मिलनी मुश्किल है। तो अगर आपके फोन में रो इमेज सेव करने का ऑप्शन है तो वो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा ऐसे क्वांटिटेटिव एक्सपेरिमेंट करने के लिए। तो बाकी अगर आप मैनुअल मोड में फोटो ले सकते हो जिसमें आप उसका एक्सपोजर टाइम शटर स्पीड सिलेक्ट कर पाओ तो अच्छा रहेगा। और वेवलेंथ कैलिब्रेशन के लिए आप सनलाइट का यूज कर सकते हो और या कोई CFL लैंप यूज कर सकते हो जिसमें फिक्स्ड वेवलेंथ होती है। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि आप अवॉइड सैचुरेशन, आप इतनी लाइट ना उस पर डाल दें कि सब कुछ सफेद हो जाए। अगर आप सूरज की तरफ करके आप फोटो लेते हो तो सब कुछ सफेद दिखता है, तो उसमें जो आपका कैमरा है वो अपने मैक्सिमम वैल्यू पे पहुंच गया है, उसके ऊपर आप कितनी भी लाइट डालते रहो वो उतना ही दिखाएगा। तो वो सैचुरेशन है, आपको सैचुरेशन तक नहीं लेके जाना है कैमरे को, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दूसरा, इधर उधर से स्ट्रे लाइट जो आ रही है उसको नहीं आने देना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं। और जैसे आपको जैसे स्पेक्ट्रम जैसे मैंने दिखाया, अगर आप उसकी रो इमेज लोगे तो रो इमेज में कलर्स नहीं होंगे, रो इमेज ऐसी ग्रे स्केल जैसी इमेज होगी जो कि आपको थोड़ी अजीब सी दिखेगी कि इसका क्या मतलब है। लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है, एक सिंपल सा प्रोसीजर है। ये एक सॉफ्टवेयर है इमेज जे, जो माइक्रोस्कोपी वाले लोग हैं वो इसका बड़ा इस्तेमाल करते हैं, तो इकबाल और ये पूरी टीम जरूर इसके बारे में जानते होगे। आप इमेज जे सॉफ्टवेयर में इसकी जैसे 2 पिक्सल हॉरिजॉन्टल में और 2 पिक्सल वर्टिकल में, आप उन सबको एवरेज करके 1 पिक्सल बना दो तो उस आपकी जो इमेज है वो आपकी प्रॉपर इमेज जैसी आ जाएगी। और ये इमेज इसमें कलर नहीं होंगे, ग्रे स्केल में होंगे,
तो अभी मैं डेटा को एनालिसिस की बात कर रहा हूँ. हमने इंस्ट्रूमेंट बना लिया आपको डिटेल में जैसे अगले बात बताएंगे, और लेकिन मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया कि इंस्ट्रूमेंट कैसे अगर उसके बाद अनम्यूट करें तो एक्सपेरिमेंट कैसे करना है ये मैंने आपको बताया कि ये एंश्योर करो कि सैचुरेट ना हो आपका जो कैमरा है. कुल मिला के आपको बस इसके कैमरे यहाँ पे डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग के पीछे कैमरा रखना है और कोई स्ट्रे लाइट उसमें ना जा रही हो. उसके बाद जो भी आपका मेजरमेंट का सैंपल है जैसे आपके लिए अलगल ब्लूम है तो उस सैंपल को आप ऐसे क्यूवेट में डाल के और अपने इंस्ट्रूमेंट के सामने उसको रखना है. और तो आपको दो मेजरमेंट लेनी पड़ेगी, एक बार खाली क्यूवेट और एक बार आपके सैंपल के साथ क्यूवेट. और आप दोनों ये फोटो लेने के बाद रो फाइल को ऐसे 2x2 इसकी बिनिंग कर दीजिए. उसके बाद आपको ये स्पेक्ट्रम दिख जाएगा. इस बार मैंने क्या किया था कि ये जो इसकी बजाय मैंने खिड़की के सामने रख दिया था, अपनी खिड़की खोल के और सनलाइट आ रही है और ये सनलाइट का स्पेक्ट्रम है. और इसको आप थोड़ा टेढ़ा करके वर्टिकल की जगह हॉरिजॉन्टल दिखा सकते हो. तो इसमें ये जो आप डार्क लाइनें देख रहे हो, ये जो यहाँ पे डार्क लाइनें हैं अलग अलग, क्या आप मेरा कर्सर देख पा रहे हो यहाँ पे? ठीक है, तो ये जो डार्क लाइनें हैं ये सूरज का जो एटमोस्फेयर है उसमें कुछ एलिमेंट हैं जैसे हाइड्रोजन है, सोडियम है, आयरन, मैग्नीशियम, ये सूरज के एटमोस्फेयर में है, ये उसकी लाइनें हैं. कुछ पर्टिकुलर लाइट के कलर सोडियम, हाइड्रोजन, आयरन, मैग्नीशियम वगैरह एब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो ये लाइनें उन कलर से आई हैं. तो बड़ा इंटरेस्टिंग है ये कि ये जो अगर आप ये अपना इंस्ट्रूमेंट बना के आप इससे सनलाइट का स्पेक्ट्रम लोगे तो आप ये भी बता सकते हो कि सूरज के एटमोस्फेयर में कौन कौन से एलिमेंट हैं. तो ये सनलाइट का स्पेक्ट्रम है. तो जैसे ये वाली जो डार्क लाइन है ये हाइड्रोजन से आई है, ये वाली बीच लाइनें मैग्नीशियम से आई हैं, ये वाली लाइन सोडियम से आई है. ये 589 नैनोमीटर पे है, ये 486 नैनोमीटर पे है एंड सो ऑन. तो इनको फ्रोनोफर लाइन भी बोलते हैं. तो ऐसे आपको स्पेक्ट्रम मिल जाएगा अपने फोटो से. ये आपका एक तरीके से फोटो ही है जो आपने स्पेक्ट्रम का फोटो लिया. और इसमें ये जो लाइनें हैं इनकी वेवलेंथ आपको एक्यूरेटली पता है, तो इससे आपका स्पेक्ट्रम कैलिब्रेट हो गया, कौन सा पिक्सल कौन सी वेवलेंथ है आपका स्पेक्ट्रम कैलिब्रेट हो गया. उसके बाद आप एक रीजन ऑफ इंटरेस्ट बना सकते हो कि हाँ भाई यहाँ पे मेरा स्पेक्ट्रम है, आप उस पे एक ऐसा रेक्टेंगुलर रीजन ऑफ इंटरेस्ट जो कि बड़ी इजीली आप ये इमेज जे नाम का सॉफ्टवेयर है बड़ी इजीली आप उसमें बना सकते हो. अब इस रीजन ऑफ इंटरेस्ट में आप ब्राइटनेस जो है लाइट की उसको प्लॉट कर सकते हो. जैसे अगर आप यहाँ पे देखें कि ये जो जहां पे सब ब्लैक है वहां पे बिल्कुल फ्लैट लाइन है ऐसे, और इस एरिया का जो प्रोफाइल है वो जितनी जहां पे ज्यादा ब्राइट लाइट है वहां पे ये कर्व ऊंचा है और जहां थोड़ी डार्क है वहां नीचे आता रहेगा. तो ये आपका एक स्पेक्ट्रम आ गया. ये स्पेक्ट्रम है जब आपका मटेरियल उसमें नहीं था जो आपको मेजरमेंट लेनी है. तो ये इसको बोलते हैं ब्लैंक स्पेक्ट्रम, मतलब खाली वाला, मटेरियल नहीं है. अब उसके बाद फिर मैंने कुछ मटेरियल इसमें डाला, यही वाला मटेरियल था जो मैंने आपको दिखाया. तो अब की बार आप देखोगे यहाँ थोड़ा डार्क हो गया है स्पेक्ट्रम में, क्योंकि ये वाली वेवलेंथ एब्जॉर्ब हो गई है. और आप अब इसकी इंटेंसिटी को प्लॉट करोगे तो आपको यहाँ पे थोड़ा कम लाइट दिखाई देगी. तो ये सैंपल वाला आपका स्पेक्ट्रम हो गया. अगर आप इन दोनों को साथ में प्लॉट करोगे तो आपको, तो ये जो नीला जो कर्व है ये आपका ब्लैंक स्पेक्ट्रम है और जो ग्रे कर्व है वो आपका सैंपल का स्पेक्ट्रम है. तो सैंपल ने ये वाली लाइट आपकी एब्जॉर्ब कर ली है. और ये जो नीचे वाली लाइनें हैं ये हैं कि जो डार्क एरिया है उसमें कितनी इंटेंसिटी है. जो रो फाइल होती है
उसमें जो डार्क एरिया है उसकी भी एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है जिसको हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि रो फाइल में वो जीरो से शुरू नहीं करता, वो एक पर्टिकुलर वैल्यू से शुरू करता है। तो ये बस एक मैथमेटिकल चीज है जब आपको एनालिसिस करना पड़ेगा। कहने का मतलब है कि ये जो येलो लाइन है ये आपका जीरो है, ये जीरो नहीं है, रियल जीरो यहाँ इंटेंसिटी का ये येलो लाइन है। तो इसके बाद अब साइंटिफिक जो स्टैंडर्ड वैल्यू होती है कि भाई इसने कितना एब्जॉर्ब किया, उसको हम लॉगरिथमिक में एक्सप्लेन करते हैं। जैसा इकबाल ने पहले बताया था कि कुल मिला के लोग लॉगरिथमिक वैल्यू लेते हैं कि ब्लैंक सैंपल की, और फिर आपने जब सैंपल डाला उसके बाद क्या वैल्यू आई। तो जहां पे ये लाइट को एब्जॉर्ब करता है वहां पे एक पॉजिटिव वैल्यू आती है। तो यहाँ पे जैसे ये रोडमीन 6G बोलते हैं इस मॉलिक्यूल को, ये डाई बहुत सारी जगह यूज होती है, तो ये इसका एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम है। लेकिन जैसे अभी आप देखोगे कि ये एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम में नीचे तो पिक्सल है कि पिक्सल नंबर 220 पे सबसे ज्यादा एब्जॉर्प्शन है, लेकिन आप इसको वेवलेंथ में कैसे आप बनाओगे। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जब आपके पास सनलाइट का स्पेक्ट्रम है तो उसमें जो गैप है जो आपको ऐसे यहाँ दिख रहा है, ये 434 नैनोमीटर वेवलेंथ है, ये 486 नैनोमीटर वेवलेंथ है। तो आप कोई भी एक्सेल खोल के जैसे ये कर सकते हो, जैसे ये पिक्सल नंबर 36 है और इसकी वेवलेंथ 434 है, ये पिक्सल नंबर 139 है जिसकी वेवलेंथ 486, ऐसे ही जो पिक्सल 332 है उसकी वेवलेंथ 589। तो इसमें आप एक सीधी लाइन प्लॉट कर सकते हो और उसको आप, उससे फिर आपको इसकी वैल्यू मिल जाएगी, हर एक पिक्सल को फिर आप वेवलेंथ में कन्वर्ट कर सकते हो। कोई किसी को कोई इसमें डाउट तो आप पूछ सकते हैं। ठीक है, तो अभी आपको जैसे अभी मैंने ये सैंपल लिया तो मैंने इस, मुझे अब इसका एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम मिल गया है। अगर आप कोई साइंटिफिक लिटरेचर देखोगे तो वो इस लाइट की एब्जॉर्प्शन को आपको ऐसा स्पेक्ट्रम नहीं दिखाएंगे कि भाई ये इसका डिक्रीज हो गया, वो आपको स्पेक्ट्रम ऐसा दिखाएंगे। और ये लॉगरिथमिक स्केल है ऊपर, यहाँ पे अगर ये एब्जॉर्प्शन एक तक पहुंच जाएगा तो इसका मतलब है कि 90% लाइट एब्जॉर्ब हो गई है। अगर ये एब्जॉर्प्शन दो तक पहुंच जाएगा तो उसका मतलब है 99% लाइट एब्जॉर्ब हो गई है। तो ये लॉगरिथमिक स्केल में चलता है। तो आप अगर आप किसी साइंटिफिक लिटरेचर में इसको देखने जाओगे तो आपको ऐसा दिखाई देगा, तो उससे घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन उन्होंने उसी चीज को ऐसे इसमें कन्वर्ट किया हुआ है। और ये तो मैंने अपने इस इंस्ट्रूमेंट से निकाला एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम, और ये मैंने बेंच टॉप स्टैंडर्ड लगभग 40-50 किलो का इंस्ट्रूमेंट ये उससे निकाला है। और आप देखो ये आपका छोटा सा जो जेब में आ जाए, इससे निकाला हुआ स्पेक्ट्रम, इससे मेजर किया हुआ स्पेक्ट्रम और आपके एक बेंच टॉप इंस्ट्रूमेंट का स्पेक्ट्रम बिल्कुल बिल्कुल सिमिलर है। अभी इसमें ये दिखा रहा है कि आपकी जो मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन की वेवलेंथ इसमें दिखाई है कि 525 नैनोमीटर है, और आप यहाँ देखो तो ये भी लगभग उतनी है, 525 नैनोमीटर। यहाँ पर आप इसकी पीक क्वांटिटेटिव मेजरमेंट ये 0.5 इसमें इसने दिखाई मेजर की है, हमारी भी यहाँ थोड़ी सी 0.5 से ऊपर है लेकिन बहुत क्लोज है, 0.5 के आसपास ही है। तो कुल मिला के कहने का मतलब है कि हमारा इंस्ट्रूमेंट क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव बहुत क्लोज है बेंच टॉप इंस्ट्रूमेंट के। तो ऐसे ही अगर डिफरेंट डिफरेंट सैंपल आप लो अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन पे, तो जैसे सैंपल वन की कंसेंट्रेशन यहाँ पे 0.088 थी, यहाँ भी हमें लगभग उतनी मिल रही है, यहाँ पे ये 0.5 पे उतनी मिल रही है, ये 0.88 की भी लगभग उतनी मिल रही है। तो ये काफी क्लोज है जो मेजरमेंट हमने बेंच टॉप इंस्ट्रूमेंट से ली और जो मेजरमेंट हमने इस छोटे से अपने इंस्ट्रूमेंट से सनलाइट का यूज करके ली। तो ये एक एग्जाम्पल बस मैंने दिखाया कि कैसे हम एक इंस्ट्रूमेंट बना सकते हैं
और कैसे उससे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं और कैसे जो हमारे पास डेटा आया उसको एनालाइज कर सकते हैं और जो हमारे रिजल्ट आएंगे वो आप किसी भी बड़े साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट से आप अगर मेजरमेंट लोगे तो उसके बहुत क्लोज आएंगे। कोई किसी को कोई भी डाउट हो तो आप अभी पूछ सकते हैं। दिनेश, वेवलेंथ का मतलब क्या होता है? बहुत अच्छा सवाल है इकबाल। तो आप बहुत टाइम से वेवलेंथ एंड नैनोमीटर्स पे बातें कर रहे हैं, तो मतलब वेवलेंथ क्या होता है? देखो, जैसे बहुत साल पहले बड़ी एक डिबेट थी कि भाई ये लाइट है क्या, तो आज भी है ये डिबेट। लेकिन जब कई बार हम भी सोचते हैं कि ये हमें दिख रहा है, ये लाइट है, ये चीज क्या है, तो कुछ साइंटिस्टों ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए और उन्होंने ये बताया कि भाई ये लाइट एक वेव है। तो वेव जब कोई चीज है तो मतलब वो ओसिलेट होके जा रही है। तो किसी ने पूछा कि भाई वेव किस चीज की है। जैसे अगर आप पानी में पत्थर डाल दो तो आपको पानी पे वेव दिखेगी, लेकिन वो वेव है भाई पानी की एम्पलीट्यूड की, कहीं तो पानी ऊपर है कहीं पानी नीचे है, तो वेव वो एम्पलीट्यूड है पानी का। तो लाइट किस चीज की वेव है, उन लोगों ने ये क्वेश्चन किया। तो मैक्सवेल नाम के एक बड़े फेमस साइंटिस्ट थे, तो उन्होंने कहा कि ये लाइट जो वेव है वो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की वेव है, और जब कोई वेव है और वो ओसिलेट कर रही है तो उसके ओसिलेशन का कुछ फ्रीक्वेंसी होगी। तो उसकी अगर आप फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करो और तो उस फ्रीक्वेंसी से रिलेटेड ही एक पैरामीटर है आपका वेवलेंथ, कि जब वो ओसिलेट करके ऊपर से नीचे जा रही है तो और उसमें जो आगे मूव कर रही है वेव उसको कितना डिस्टेंस लगता है एक ओसिलेशन में ऊपर से नीचे आके वापस आने में, उसको वेवलेंथ बोलते हैं। कि अगर आप उस ओसिलेशन का एक वेव बनाओ ऊपर से नीचे और वापस उस पे आने में, उसमें उसको कितनी लेंथ लगेगी, क्योंकि वो तो लाइट की स्पीड से चलती है। तो ये वेवलेंथ होती है, और जो अलग अलग रंग होते हैं हमारे उनकी अलग अलग वेवलेंथ होती है। जो ब्लू कलर है वो उनकी एक जो वेव है वो थोड़े से कम डिस्टेंस में 400 नैनोमीटर में होती है, जो लाल कलर है उसकी 600 नैनोमीटर में होती है। तो ये अलग अलग वेव है, और जो मटेरियल है मटेरियल का भी अपना अलग स्ट्रक्चर होता है, उसके अंदर भी इलेक्ट्रॉन इधर उधर घूम रहे हैं, तो वो एक और वो खुद भी ओसिलेट कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल में मटेरियल में ओसिलेट कर रहे हैं। और तो और जब ये एक लाइट आती है एक पर्टिकुलर वेवलेंथ वाली, तो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट के साथ वो अच्छा इंटरेक्ट करते हैं, और इनफैक्ट इतना अच्छा इंटरेक्ट करते हैं कि एनर्जी उससे ले लेते हैं सारी लाइट से। तो ये कहने का मतलब है उससे फिर हमें एब्जॉर्प्शन दिखता है। जैसे आपका क्लोरोफिल है तो वो ब्लू लाइट और रेड लाइट इनको एब्जॉर्ब करता है, ग्रीन को नहीं करता, इसलिए हमें ग्रीन दिखाई देती है। तो हमारे पास टाइम बहुत कम है, तो जो बचा हुआ है तो मैं जल्दी जल्दी कुछ पॉइंट्स मैंने अभी स्लाइड्स में थोड़े एडिट कर रहे हैं तो मैं क्लैरिफाई कर देता हूँ। आपका जो स्पेक्ट्रोस्कोप होगा, अभी दिनेश ने जो एक्सप्लेन किया वो बहुत डेप्थ में जाके एक्सप्लेन किया, लेकिन आप लोग घबराइए मत। दिनेश मतलब जब बात करते हैं तो एकदम सुपर एक्साइटेड हो जाते हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स को ऑसिलेशन खुद ऑसिलेट कर करके दिखाते हैं। सो बट आई रियली लाइक दिस पैशन ऑफ दिनेश, मतलब कि एकदम इतना इन्वॉल्व होके एक्सप्लेन करते हैं कि ही एक्सप्लेन्स लाइक कि यू नो एक बच्चे को समझाने के लिए। तो दिनेश ने बेसिकली मुझे ये भी समझाया था कि फ्लैश लाइट जब आंखों पे गिरता है तो अचानक से थोड़ा अंधेरा क्यों हो जाता है, तो वो आई थिंक वो हम अगले क्लास के लिए रखेंगे वो सब। तो ब्रॉडली मैं ब्रीफली मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपका जो डिवाइस होगा वो ऐसा कुछ दिखेगा एग्जैक्टली। सॉरी एक बार क्वेश्चन, चैट में क्वेश्चन है अर्चना जी का, सनलाइट का स्पेक्ट्रम इंस्ट्रूमेंट से देख लेंगे बट पेपर पर ग्राफ अलोंग विद वेवलेंथ कैसे बनाएंगे, लाइक हाउ डू यू नो व्हिच वेवलेंथ इज हाइड्रोजन हीलियम एटसेट्रा प्रेजेंट। दैट्स अ ग्रेट क्वेश्चन। सो इसीलिए मैंने पहले ही आपको बोला था कि हम लोग आपको ये डिवाइस बनाना सिखाएंगे, हम लोग ये भी सिखाएंगे इस डिवाइस से अच्छा
साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट कैसे करते हैं, लेकिन डेटा एनालिसिस का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो अर्ली ऑन हम लोग लेंगे। तो आप लोगों को अच्छा फोटो खींच के स्पेक्ट्रा का, जो ये जो स्पेक्ट्रा दिख रहा है इसका अच्छा फोटो खींच के अपलोड करना होगा। जैसे आप लोग एलगेल माइक्रोस्कोप के द्वारा जो इमेजेस होते हैं उसका जो इमेजेस आप लोग अपलोड करेंगे, वैसे ही इसी स्पेक्ट्रा का इमेज आपको अपलोड करना होगा। हमारे पास सॉफ्टवेयर है जिससे हम लोग ये सारा डेटा एनालिसिस करके आपको ये बता सकते हैं कि आपके आपका जो सैंपल है उसमें क्या है और क्या नहीं है, वो जो मीनिंग क्या है उस सैंपल का। तो दिनेश बेसिकली उन्होंने ये समझाया है कि उस डेटा का एनालिसिस कैसे होता है। सो यू डोंट हैव टू एट दिस पॉइंट इन टाइम वरी अबाउट कि कैसे क्या होता है, बट अगेन हम लोग मेक श्योर करेंगे कि आपको पूरा फिजिक्स समझ में आए कि ये कैसे होता है। एंड अगर आपको इंटरेस्ट है, हम वो सारे सॉफ्टवेयर एंड पूरे प्रोटोकॉल का फिर से एक और क्लास लेने के लिए भी हम लोग रेडी हैं कि आपको समझा सके कि ये सॉफ्टवेयर कहाँ से डाउनलोड होता है, इसको एनालिसिस कैसे करते हैं, सो ऑन एंड सो फोर्थ, अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपने स्टूडेंट्स को सिखाना चाहते हैं। बट अदर देन दैट, एलगेल ब्लूम मॉनिटर करने के लिए जो डेटा एनालिसिस की जरूरत है वो हम लोग करेंगे on the back end of the website. तो आपको उसकी लिए चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो ब्रीफली ये है, ऐसा ही मोर और लेस दिखेगा आपका डिवाइस जिसके साथ आप अपना फोन कनेक्ट करेंगे और एक पिक्चर लेंगे अपने फोन से। तो आपके फोन में ऐसा एक स्पेक्ट्रा दिखेगा जैसे दिनेश ने दिखाया था। अगेन टू ब्रश अप ऑन द आइडिया ऑफ वेवलेंथ, जैसे दिनेश ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया, जो ओवरऑल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है और उसमें एक छोटा सा सेक्शन है जो विजिबल लाइट का सेक्शन है जिसको हम लोग ब्लू से रेड तक देखते हैं। सो ब्लू लाइट का वेवलेंथ बहुत ही छोटा होता है। देखिए ये ब्लू लाइट जब ऑसिलेट करती है तो एकदम पास पास में ऑसिलेट करती है, और रेड लाइट बहुत दूर दूर मतलब ऑसिलेट करती है। तो अब हम ब्लू और रेड बोलेंगे ये सब बहुत सब्जेक्टिव हो जाता है। अगर आप कलर ब्लाइंड है तो आपका ब्लू और मेरा ब्लू दोनों सेम नहीं है, है ना। तो इसीलिए ज्यादा साइंटिफिक मेथड, आई मीन द वे वी वांट टू एक्सप्लेन इज बाय यूजिंग अ नंबर। अगर आप इनका ये जो पीक्स हैं, ये सब पीक्स का डिस्टेंस देख ले तो आपको एक नंबर मिलेगा, उसी को वेवलेंथ बोलते हैं। यहाँ पे वेवलेंथ ज्यादा है, यहाँ पे वेवलेंथ कम है, एज सिंपल एज दैट। तो लाइट को आप ऐसे वेवलेंथ्स में बांट सकते हैं, जैसे देखिए 380 नैनोमीटर्स हैं, तो ये वेव्स इतने छोटे हैं कि नैनोमीटर्स में होते हैं। नैनोमीटर्स आर लाइक 1000 टाइम्स लेस देन अ माइक्रोमीटर एंड हाउ बिग आर एलजी? ओह, एलजीस आर ऑन द ऑर्डर ऑफ माइक्रोमीटर टू मिलीमीटर, सो बहुत छोटे हैं नैनोमीटर। सो मतलब आपको बस ये याद रखना है कि लाइट को, जो विजिबल लाइट है उनको हम लोग ऐसे अलग अलग वेवलेंथ्स में बांट सकते हैं, है ना। जैसे 485 जब कोई बोलता है तो ये ब्लू और ग्रीन के बीच में कहीं पे है। एंड लेटर लेमैन टर्म में हम इसको वायलेट, रेड और साइन और ग्रीन ऐसे ऐसे बात करते हैं। साइंटिफिक टर्म्स में हम नंबर्स के हिसाब से बात करेंगे। Another thing is, जो एक चीज दिनेश ने नहीं दिखाया वो ये है कि ये जो डिवाइस है, ये डिवाइस अगर आप एक CFL लाइट की तरफ पॉइंट करेंगे तो आपको ऐसा स्पेक्ट्रम मिलेगा। तो CFL लाइट की तरफ पॉइंट करने से बहुत सुंदर स्पेक्ट्रम मिलता है, जो आप देख पा रहे हैं कि एकदम शार्प लाइंस आ रहे हैं। तो ये शार्प लाइंस का मतलब क्या है? तो इंडिविजुअल जो शार्प लाइंस है वो एक स्पेसिफिक एलिमेंट का लाइंस मीन कर रहा होता है जब आप CFL का एब्जॉर्प्शन। तो मोस्ट ऑफ द CFL जो हमारे घरों में होता है उनमें मरकरी होता है और ये सब एलिमेंट्स होता है, तो वो देखिए कैसे इंटरेस्टिंगली वो पीक्स आता है। दैट इज व्हाट दिनेश ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड, ये मुझे समझाने की जरूरत नहीं है। और इंडिविजुअल पीक्स में इंडिविजुअल वेवलेंथ भी है, ये देखिए 480। इकबाल मुझे बताना अगर मैं गलत बोल रही हूँ, पर अगर सनलाइट का जो अर्चना जी पूछ रही थी, सनलाइट का भी सेम कंसेप्ट है राइट, जो दिनेश हमें दिखा रहे थे जहाँ पे पीक्स आ रहे हैं वो बेसिकली एलिमेंट्स के आ रहे हैं जो सनलाइट से आ रहे हैं राइट। I mean, वो भी उनका भी क्वेश्चन वैसे ही था जहां तक मुझे समझ में आया कि कैसे पता चलेगा कि
कौन सा हाइड्रोजन है या कौन सा हीलियम है। हाँ, मतलब कैसे पता चलेगा, अगर मतलब अगर आपने सनलाइट की तरफ पॉइंट करके एक स्पेक्ट्रम एक्वायर किया है विथ योर सेल फोन, देन उसमें वो सारा इंफॉर्मेशन है कि सन में क्या क्या एलिमेंट है और उनसे जो लाइट आ रहा है वो सारा इंफॉर्मेशन उस स्पेक्ट्रम में है। तो उस स्पेक्ट्रम को अगर आप ऐसे क्वांटिफाई करेंगे, अगर आप एक लाइन ड्रॉ करेंगे उस सॉफ्टवेयर के थ्रू जो दिनेश ने दिखाया, तो आपको ऐसे पीक्स मिलेंगे। अब मरकरी का है ये पीक और कोई और नहीं है, वो कैसे पता चलेगा, वो लिटरेचर में है। मतलब साइंटिस्ट ने बहुत सालों से ये सब सारा क्वांटिफाई कर लिया है कि कौन सा मटेरियल का क्या पीक आएगा। अगर मैं सनलाइट की तरफ नहीं करूं और अगर मैं एक लाइट ले लूं, जैसे सीएफएल लाइट है, उसमें बहुत सारा मरकरी है, एक्साइट करते हैं ना हम लोग उसको, तो वो जब शाइन होगा तो उसमें जो पीक आएगा तो हम कंपेयर कर सकते हैं, देन कर सकते हैं अच्छा मरकरी वाले बल्ब में अगर इतना ये पीक आ रहा है और सन से भी यही पीक आ रहा है, दैट इंडिकेट्स कि सन में भी मरकरी। वैसे दिस इज हाउ वी नो। क्लोरोफिल के बारे में दिनेश ने थोड़ा बोला, तो मैं ये भी क्लैरिफाई कर देता हूँ कि क्लोरोफिल भी दो टाइप के होते हैं। हमें दिखता ग्रीन है लेकिन उनमें भी दो अलग अलग टाइप के क्लोरोफिल होते हैं। तो ये जो डिवाइस हम लोग बनाएंगे इसमें उतना रेजोल्यूशन है कि हम लोग आइडेंटिफाई कर सके कि क्या क्लोरोफिल है। जैसे दिनेश ने बोला कि क्लोरोफिल रेड और ब्लू में एक्साइटेबिलिटी और एब्जॉर्बेंस क्लोरोफिल का ज्यादा है, तो आपका जो सैंपल है उसमें अगर क्लोरोफिल होगा और अगर आपने एक अच्छा इमेज ऐसा खींच लिया तो उसमें ये इंफॉर्मेशन होगा कि आपके पास क्लोरोफिल ए है या बी है या कितना ज्यादा है। हो सकता है कि आपके एक सैंपल में क्लोरोफिल बी का पीक ऐसा है एंड दूसरे सैंपल में लेट्स से कि लेट मी ड्रॉ विथ रेड, क्लोरोफिल बी कुछ ऐसा दिख रहा है ना, और फिर आप अगले महीने गए आपके वाटर बॉडी में, फिर क्लोरोफिल जो बी है वो ऐसा घट गया और फिर फोर्थ महीने में आपका फिर बढ़ गया। तो इससे क्या कर सकते हैं कि हम लोग ये एस्टिमेट कर सकते हैं कि हर महीने आपका जो वाटर बॉडी है उसमें मतलब जो क्लोरोफिल कॉन्सेंट्रेशन जो इंडिकेट कर रहा है एल्गल ब्लूम कॉन्सेंट्रेशन और एल्गल ब्लूम, वो बढ़ रहा है या घट रहा है। तो दीज आर द वेज वी कैन क्वांटिफाई। सो वी विल एक्सप्लेन मोर इन डिटेल ऑल दीज डिटेल्स, but for the time being in the next session we will teach you how to make the device, and if you have any questions please let us know. I think I'm done with my slides. Hold on, clear these images. Okay, next Ankita you can take over, right? Yeah, if you go forward. Hum bas ye cha rahe the ki next session mein हम बेसिकली अपना स्पेक्ट्रोस्कोप बनाने का कवर करेंगे एंड आई थिंक दिनेश और इकबाल साथ में ये करेंगे। और हमारा एक रिक्वेस्ट था कि अगर नेक्स्ट सेशन के पहले आप थोड़ा एल्गल वाटर जो भी आपका नियर बाय वाटर सोर्स है उससे कलेक्ट करके ले आए, तो जब आप अपना स्पेक्ट्रोस्कोप बना रहे हैं तो एक क्विक एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं। और दूसरा एक और एक्सपेरिमेंट ये भी करना है, जो आपको फोल्स्कोप आपने ऑलरेडी यूज किया है उसके साथ में भी एक पिक्चर लेके हमारे साथ शेयर करें। तो नेक्स्ट सेशन में हम रिक्वेस्ट करेंगे कुछ लोगों को अपना स्क्रीन शेयर करने, या आप हमें पहले ईमेल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं अपने नाम के साथ, और हम वो सारे इमेजेस शेयर करेंगे टू मेक श्योर कि आप सबको फोल्स्कोप यू नो अच्छे से यूज करना आ रहा है, कोई प्रॉब्लम्स है तो हम वो ट्रबल शूट भी कर सकते हैं, राइट? और उसके बाद फिर हम उसके नेक्स्ट टाइम पे ऑल्सो कुछ ट्रबल शूटिंग है तो वो हैंडल करेंगे और डेटा अपलोडिंग और डॉक्यूमेंटेशन भी हैंडल करेंगे। जस्ट लेट मी नो इफ आई मिस एनीथिंग। नो आई थिंक वी आर गुड। या आई थिंक आई थिंक अर्चना यादव जी शी हैड अ क्वेश्चन इन या वी विल हैंडल द वाटर सैंपल कलेक्शन। वी कैन ईदर एड्रेस राइट नाउ और या हाउएवर वी कैन। अर्चना जी आपका क्वेश्चन, आपको ये पूछना था कि कैसे उसमें डालना है फोल्स्कोप के लिए सैंपल कैसे डालना है। आप अनम्यूट करके बात कर सकते हैं। मैम मैं ये पूछ रही थी वाटर बॉडीज के अंदर एल्गी तो काफी बड़ी बड़ी भी होती है जी, तो इतनी बड़ी बड़ी एल्गी का सैंपल मतलब एल्गी वही उठानी है सो पानी का सैंपल। जी ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो अगर थोड़ा याद हो लास्ट टाइम इकबाल ने बोला था जैसे आप एक कोई बड़ा बॉटल लें फॉर एग्जाम्पल, ये तो मेरा थोड़ा छोटा मुंह वाला बॉटल है, लेकिन अगर आप कोई ऐसा जार टाइप का लें
और उसको स्कूप करें, और मैं नेक्स्ट में और भी थोड़े एग्जांपल्स के साथ में भी बता सकती हूँ, लेकिन अगर आप वाटर स्कूप करें तो उसमें साथ में बहुत कुछ आएगा। तो इकबाल ने आज आपको एक इमेज दिखाई थी जो हम दोनों ने जब वाटर कलेक्ट किया था, उसमें ऊपर पत्ते पत्ते से हैं, बीच में एल्जी है और नीचे दूसरा टाइप का एल्जी है, तो वो आप थोड़ी देर छोड़ देंगे तो अलग अलग लेयर्स में आ जाएगा, जो भारी है वो नीचे चला जाएगा, जो हल्का है वो ऊपर चला जाएगा। उसके बाद आप दो तीन चीजें यूज कर सकते हैं, जैसे आपके पास एक ऐसे ड्रॉपर टाइप का होगा, तो आप उसमें अगर डिप करेंगे तो आप जितना उसको अंदर डिप करेंगे आप थोड़ा सा धीरे से अंदर से पानी ले सकते हैं, बीच का लेयर ले सकते हैं, टॉप लेयर ले सकते हैं, तो वो और इंटरेस्टिंग बनाता है क्योंकि आपको तीन अलग अलग लेयर में अलग अलग पॉपुलेशन या अलग अलग टाइप के एल्जी भी मिलेंगे। तो आप जब पानी कलेक्ट कर रहे हैं तो कोशिश करिए कि जितना कलेक्ट कर सके उतना अच्छा है। दूसरा एक और चीज है, जैसे आप बोल रहे थे कुछ पत्ते पत्ते टाइप होते हैं और कुछ एल्जी जो होता है वो बहुत स्टिकी सा होता है, मतलब चिपचिपा सा ऊपर तैर रहा होता है। तो जब इकबाल और इकबाल और मैं भी कलेक्ट करने गए थे और हम जाते हैं तो बहुत बार वो ऐसे पानी में एक बार में आते नहीं है, तो आपके पास एक ट्वीजर हो या कुछ ऐसा हो तो आप थोड़ा सा निकाल के भी उसको अपने बॉटल में ले सकते हैं। तो वो आपके ऑब्जर्वेशन के ऊपर है, वो आपको फ्रीडम है कि आप सिर्फ ऐसे लिक्विड वाला लेना चाहते हैं कि वोला लेना चाहते हैं, वो सब आप डिसाइड कर सकते हैं, बट आपके क्यूरियोसिटी के लिए अच्छा है कि जितना टाइप ऑफ एल्जी आप कलेक्ट कर सकते हैं। तो आप देख पाएंगे कि यूजुअली जो वो स्टिकी वाला रहता है वो बहुत ऐसे फिलामेंटस एल्गी होता है, और जो बहुत पानी पानी सा दिखता है उसमें ज्यादा राउंड एल्जी होते हैं। रेफरेंस आप देख सकते हैं कि ये दो ये सेम लेक से दो अलग अलग जगहों से हमने सैंपल कलेक्ट किया। एक जगह देखिए जो थोड़ा ज्यादा शेडेड था और एक जगह ज्यादा सनलाइट वाला एरिया है। तो या मतलब हमेशा ऐसा नहीं होगा कि कोई भी लेक यूनिफॉर्मली एल्गी से कवर्ड होगा, कोई एक जगह पे ज्यादा हो सकता है स्मेली हो या ज्यादा एल्गी हो। तो आप अगर कलेक्ट करेंगे तो अलग अलग टाइप के सैंपल मिल सकते हैं। तो फिर आप ये भी देख सकते हैं कि वो जो नीचे सेटल हो गया है जो बड़ा लीफी एल्गी है वो क्या है, उसमें क्या चीजें हैं, और जो ऐसे ही फ्लोट कर रहा है। तो एक वीडियो जो अंकिता जस्ट मेंशन किया, ये वीडियो है जिसमें आप देख पा रहे हैं कि तो इसमें इकबाल वी कांट हियर योर वॉइस। Can you hear me now? Yeah. Yeah, so sample collect करने से पहले मैं थोड़ा agitate कर रहा हूँ ताकि मुझे एक uniform sample मिले। उसमें बहुत सारे छोटे छोटे algae हैं जो दिखते नहीं है ऐसे आंखों से, लेकिन वो हल्का सा greenish है। तो spectroscopy में आपको ये estimation light से जब भी आप कोई measurement लेते हो तो बहुत sensitive होता है light। वो छोटी छोटी चीजें जो sample में है वो absorb कर लेती है light को, तो इसीलिए हम आपको स्पेक्ट्रोस्कोपी सिखा तो बेसिकली वो जो बोलना चाह रहे हैं जैसे जो फोल्स्कोप है उसके लिए आप अलग अलग लेयर से ले सकते हैं, लेकिन जो स्पेक्ट्रोस्कोपी है उसके लिए प्रेफरेबल है कि उसको थोड़ा सा सॉर्ट ऑफ छान ले किसी चीज से, क्योंकि उसमें फिर एक यूनिफॉर्म हो जाएगा। और उसमें सिर्फ वो प्रॉब्लम है कि जैसे आप जब पानी कलेक्ट करते हैं तो उसके साथ थोड़े मट्टी के कण और चीजें भी साथ में आती हैं जो स्पेक्ट्रोस्कोपी के मेजरमेंट में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं, बट फोल्स्कोप के लिए उतना प्रॉब्लम नहीं है एज फार एज आपको कुछ यू नो एल्जी वाला सैंपल दिख रहा है या थोड़ा ग्रीनिश मटेरियल है, वो आप अलग अलग स्लाइड्स बना सकते हैं कि एक थोड़ा पत्ते वाले के साथ बना लिए, एक थोड़ा पानी वाले के साथ बना लिए, तो वो उसमें आपको उतना ज्यादा फिल्ट्रेशन की जरूरत नहीं है। अंकिता मैम एक्चुअली मेरा एक सिली क्वेश्चन था। नहीं कोई क्वेश्चन सिली नहीं है पूछिए क्योंकि जब मैं सैंपल इस तरह से स्लाइड्स पे करती हूँ तो जैसे इस बेल में डालते हैं तो मेरा सैंपल लीक हो जाता है कभी कभी, क्योंकि लास्ट टाइम मेरे साथ ऐसा ही हुआ, मुझे लगा एलगी है लेकिन वो इस तरह से नहीं। लेकिन इस प्रॉब्लम को मैं बहुत ज्यादा फेस कर रही हूँ, मुझे लगता है और भी लोग फेस कर रहे होंगे, क्योंकि हम अगर इस तरह से इसमें सैंपल डालते हैं तो कुछ ही मतलब सैंपल कहाँ गायब हो जाता है।
इसका क्या सॉल्यूशन है कि इसके लिए बेटर मतलब स्लाइड्स के लिए हम कैसे, क्योंकि जब ये ऊपर नीचे होता है तो मे भी मुझे लगता है कि इधर जो साइड से ये होता है तो ये एब्जॉर्ब कर लेता होगा वाटर सैंपल को या हाँ, तो उससे वो क्लियर लग रहा है कि वो सील ठीक से नहीं हो पा रहा, राइट? तो हाँ, उसका एक पहला तो एक सोल्यूशन ये भी है कि अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज्यादा पानी, जैसे आप अगर उसको बिल्कुल ऊपर तक भर देंगे और उसके बाद कोई स्टिकी टेप लगाने की कोशिश करेंगे तो वो अच्छे से चिपकेगा नहीं, क्योंकि वो उसका एडहेसिव जो भी ग्लू रहता है वो अच्छे से वर्क नहीं करता है। तो कोशिश करिए कि सैंपल बहुत ज्यादा ऐसे ओवरफ्लो होके ना हो, थोड़ा उससे नीचे ही रहे, क्योंकि रिंग स्टिकर क्या है, बेसिकली स्पेस बना रहा है आपके लिए बीच में और आपको उसमें सैंपल डालना है, राइट? और दूसरा एक और मैं सजेस्ट करूंगी कि अगर ये वाला स्टिकर जो रिंग स्टिकर के साथ आ रहा है वो चिपक नहीं रहा, तो मैं बहुत बार वो टेप यूज करती हूँ जो ट्रांसपेरेंट वाला स्ट्रॉन्ग टेप रहता है, जो सामान में चिपकाने के लिए करते हैं, पर ब्राउन वाला नहीं, जो ट्रांसपेरेंट वाला रहता है। और उसमें सिर्फ ये रीजन है कि उसका ग्लू बहुत स्ट्रॉन्ग रहता है तो वो पानी को अच्छे से सील कर पाता है। तो एक कम विड्थ वाला होता है, एक मीडियम वाला होता है और एक बहुत बड़ा वाला होता है। तो जनरली वाटर के लिए मीडियम वाला यूज करना चाहिए, जो क्योंकि बहुत बड़ा वाला मुझे से इंसेक्ट्स या इस तरह की कोई बड़ी बड़ी चीजें होती है वो देखने के लिए ज्यादा काम आता है, और जो बहुत छोटा वाला है वो एक्चुअली मेरे को भी आज तक इतना यूजफुलनेस उसकी समझ नहीं आई है, तो इसलिए जो मीडियम वाला है। और अगर आप सिर्फ एक बूंद भी पानी डालोगे ना, उसमें भी देर आर लाइक मिलियंस ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, सो वन ड्रॉप ऑफ वाटर इन दैट थिंग इज लाइक गुड इनफ। तो इसलिए अगर, हाँ, इसलिए अगर आप ज्यादा पानी भी कभी कभी भरते हैं ना, मैंने भी वही देखा है, तो जैसे अंकिता बता रही थी लाइक वो थोड़ा चिपकना उसका जब सील खत्म हो जाती है तो वो इतना होता नहीं, तो कम पानी डालो बट इट विल बी फाइन देन आई थिंक। एंड जस्ट मेक श्योर कि आप वो मीडियम विड्थ वाला यूज करें, क्योंकि तीनों में से वो वाला इम्पोर्टेंट है कि मीडियम विड्थ हो। एक्चुअली में जो छोटे विड्थ वाला जी सॉरी बोलिए हाई विड्थ वाला यूज कर रहे हैं, पर मुझे ये लगता है कि मेरा सैंपल इसमें से जाके गायब हो जाता है, मुझे फोल्डोस्कोप में बस वो ग्लू आया। मतलब जब आप इसमें भी डालते हो क्या आपको उसके बाद दिखता नहीं है क्या पानी, मतलब बिल्कुल नहीं? नहीं मैम, हाँ तो वो कहीं सोक कर ले रहा है या बाहर निकल जा रहा है, सोक तो नहीं करेगा, बाहर निकल जा रहा है कहीं। जो पतला जो सबसे कम विड्थ वाला है वो somehow मेरे फोन पे बेटर काम करता है, so I think it's also the distance, right? वो आपको आपके sometimes फोन का आपका कैमरा, किसी किसी का कैमरा थोड़ा निकला हुआ होता है, किसी किसी का थोड़ा अंदर रहता है, तो वो एक डिस्टेंस जजमेंट करना पड़ता है कि आपके फोन के कैमरा के लिए कौन सा बेस्ट फोकस पे आ रहा है, कहीं कहीं बहुत दूर तो नहीं है, क्योंकि सैंपल को थोड़ा पास होना जरूरी है। तो अगर आपने बहुत थिक वाला यूज कर लिया और वो थोड़ा ज्यादा दूर है तो आपको भी आपके सैंपल में कुछ अच्छे से दिखेगा नहीं। बट एनीवे वो जो आपको प्रॉब्लम हो रही है, मुझे वो लग रहा है कि वो थोड़ा ज्यादा पानी हो रहा है और उसके कारण वो स्टिकीनेस जा रही है। एक बार टेप ट्राई करिए, मे बी टेप से बेटर हो। मैं एक्चुअल में यूजुअली जो यूज करती हूँ वो टेप यूज करती हूँ। मेरा रिकमेंडेशन है कि अगले सेशन में अगर हमारे पास थोड़ा टाइम बचता है, मे बी सुरभि जी आप एक डेमो हमें दे सकती हैं, जब आप सैंपल बना रहे हैं तो हम देख पाएंगे कि आप क्या कर रहे हैं, हो सकता है हम वहीं पे फीडबैक दे सके। ठीक है सर, थैंक यू। थैंक यू, ठीक है। आई थिंक अगर कोई क्वेश्चंस है तो आप लोग ईमेल करिए। अंकित ने जैसे बोला, ईमेल एक बहुत अच्छा माध्यम है, बिकॉज हम सब उस पे वी कैन आंसर इंडिविजुअल टेक्स्ट में। हाँ, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, बट कभी कभार ये हो जाता है कि वीयर टाइमिंग्स में व्हाट्सएप मैसेजेस या कॉल्स आते हैं तो इट्स हार्ड टू पिक देम अप और रिप्लाई। बाय एवरीवन, थैंक यू फॉर जॉइनिंग, बाय एंड गुड नाइट। थैंक यू, हमारे 2 बज रहे रात के। ओके, बाय बाय बाय, गुड नाइट, बाय। अंकित, यू कैन स्टॉप रिकॉर्डिंग।